हेलो एवरीवन, चलो देखमा हमें ई प्रकार सिंप्लिफिकेशन के हमें केदी शॉर्ट वे हमें समाधान करमा। हमर क्वेश्चन अछि केते रूट 32 प्लस रूट 48 बाय रूट 8 प्लस रूट 12 रो तार मूल्यटा केते। तो ऊपर केते पहला हम ऊपर 32 एवं 48 अछि केते अछि 32 एवं 48 रो हमें का करमा 32 एवं 48 रो हमें गसागु नेमा। तो 32 एवं 48 रो गसागु केते होछि 16 दुने 32 16 3 48 इतार गसागु हैला केते इतार गसागु पहला हमें 16। तो तले कि होछि तले 8 रूट 8 एवं रूट 12 अछि। तो रूट 8 एवं रूट 12 रो हमें गसागु केते नेमा देखर गसागु केते जीवा देखर गसागु होछि 4 दुने 8 4 3 12। तो हमें जोड़े संख्या पहला याद गुटे पहला 16 और गुटे पहला 4। तो याद हमें का फार्मूला प्रयोग करमा गुटे ऊपर हला 16 तले एवं 4। तो 16 एवं 4 रो हमें रूट कर लेमा। तो याद काटी दो 4 4 16 हमें 4 पहला 4 रो वर्गमूल। तो 4 रो वर्गमूल की होचे 4 रो वर्गमूल होचे 2 2 होचे हमर इधर करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होचे क्वेश्चन रो राइट आंसर। जदि वीडियो भल लागला लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू प्राज स्टडी सेंटर। थैंक यू।